तो दोस्तों आज मेरे पास सैमसंग गैलेक्सी M20 एक्सीडेंटल फ़ोन आया है जो देख रहे हैं। तो चलिए दोस्तों आज हम इसको बनाते हैं और देखते हैं एक्सीडेंटल फ़ोन में है ख़ास करके क्या दिक्कतें आती है इसके बारे में जानेंगे। तो चलिए ज़्यादा बातें नहीं करते, डायरेक्ट वीडियो को शुरू करते हैं। तो फिर दोस्तों अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड लाइक करें एंड बेल आइकन को दबाएँ ताकि मेरे सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में सबसे पहले पहुँचे। तो दोस्तों ये रहा सैमसंग गैलेक्सी M20 एक्सीडेंटल फ़ोन है जो पूरी तरह से बर्बाद हो चुका है। ये देखिए इतना बुरा हाल है इसका। पीछे का पर्सन थोड़ा ठीक ठाक है क्योंकि कवर लगा हुआ था इसी पे। ये देखिए, देख रहे हैं पूरा डैमेज। इसका कैमरा ग्लास भी टूट चुका है। ये देखिए। चलिए दोस्तों इसको खोलते हैं, उसके बाद देखते हैं इसमें क्या क्या दिक्कत है। आइए तो चलिए इसको खोलने के लिए क्या क्या इक्विपमेंट्स लगेंगे वो देख लेते हैं। चलिए पहले इसको खोलते हैं। चलिए सिम ट्रे निकाल चुका है इसका। अब इसको हल्का नाखून के सहारे इसको थोड़ा सा ऊपर की ओर निकालना है। चलिए सारे स्क्रू को इसको खोल लेते हैं। ये रहा सब बोर्ड का पत्ता। ये बैटरी कनेक्टर निकाल देंगे पहले, उसका वॉल्यूम, पावर बटन की, उसके बाद एक एक करके सारे पार्ट पहले निकाल लेंगे। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever try. तो ये एंटीना केबल स्पीकर तो बैटरी को निकालने के लिए एक इस तरह का एक्सरे पेपर लेंगे। तो दोस्तों इस पेपर को साइड से डालेंगे, थोड़ा सा मुड़ेंगे इसको, थोड़ा सा मुड़ गया। इसको हल्की सी ऊपर नीचे की ओर करना है और अंदर की ओर पेपर को जाने देनी है। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. तो ये देखिए दोस्तों बैटरी निकल चुकी है।
सैमसंग गैलेक्सी M20 का स्पेयर पार्ट्स। तो चलिए इसको अब सेटअप करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम एक बॉडी बनाएंगे, जो बॉडी लगाएंगे ये रहा बॉडी। इसमें अब ये बॉडी लगाने वाले हैं सैमसंग गैलेक्सी M20 का बॉडी, फ्रेमिंग के साथ आया हुआ है, ये देख रहे हैं। तो चलिए पहले इसको खोल लेते हैं। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. चार्जिंग लगा चेक कर लेगा। देखिए चार्जिंग जोड़ ले लिया, मोबाइल पूरा बैठ चुका है, बैटरी डेड है। इसको चार्ज होने देते थोड़ा, उसके बाद इसको चेक करेंगे इसको। तो दोस्तों 9% चार्ज हो चुका है। चलिए अब इसको ऑन करके देख लेते हैं, चेक करते हैं। तो दोस्तों ये बूट हो रहा है, चलिए बूट होने देते इसको। यहाँ से भी हटा देनी है इसको।
थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं ताकि इसका ग्लू जो है सूख जाए और अच्छे से पकड़ ले दोस्तों। जब तक ये सूख रहा है तब तक हम इसका फिंगरप्रिंट सेटअप कर लेते हैं इसमें। दोस्तों तो अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। आपको मेरे चैनल पर इसी तरह का इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने को मिलेंगे। ठीक है दोस्तों, इसी के साथ मैं चलता हूँ। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। ये चल रहे हाथ से हाथ मिला क्लैपिंग मांगता है अपने को, बैंक चोर बाबा रे।